हेलो दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं यह एक पक्षी है, यह बच्चा है। इसको अभी उड़ नहीं सकता है। अगर आप लोग इस पक्षी को पहचानते हैं तो कमेंट में बताइए। देखिए आवाज़ कर रहा है। ये उड़ नहीं पा रहा है, बच्चा है। पता नहीं इसका गार्जियन कहाँ इसको छोड़ दिया, कहाँ चले गया। लगता है चोरी करने गया होगा। इसको अकेला छोड़ दिया है, नीचे में है। इस उड़ नहीं पा रहा अभी। देखिए कैसे चोंच बाब रहा है। अगर आप लोग पहचानते हैं तो कमेंट में बताइए। धन्यवाद।